प्लीज़ दोस्तों देखिए इस मोटर में कैसी कंडीशन हुई है। वीडियो में बने रहें, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें। देखिए जंग आ चुकी है दोस्तों। मोटर इस प्रकार से लो, इस प्रकार से उसकी बॉडी ना टूटे और बॉडी ना टूटे और अधिक से अधिक मोटर चल सके। देखिए किस प्रकार से बॉडी टूट चुकी है इसकी दोस्तों। ये एलुमिनियम बॉडी है, इसकी मोटर जो प्लेटें ख़राब हो जाती हैं, गल जाती हैं पानी से। मोटर से अच्छी लेना चाहिए दोस्तों। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन घंटे को प्रेस करें दोस्तों। इसके नट भी नहीं खुल रहे हैं दोस्तों, काट कर नट निकाल रहे हैं फिर भी इसकी बॉडी नहीं निकल रही है। बॉडी के ढक्कन टूट चुके हैं, इसके मोटर बहुत बुरी डैमेज हो चुकी है दोस्तों। वीडियो में बने रहें आप दोस्तों। गुरु मोटर तो डैमेज निकली अंदर। जाए तो आकर देख लेना शकलवा की सूरत, तब जाके बाद पैसा लगाना तुम, ठीक है ना। चलो मैंने उसको खोल ली है भाई, शकल सूरत देख लेना तब पैसा लगाना, वहाँ सब सही से हो।